मेरे प्यारे मित्रों, मेरा प्यार भरा नमस्कार। आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आपको भस्त्रिका प्रणाम करके दिखाऊंगा और मैं इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें भी बताऊंगा, जिसे मैं अभी बताता हूं आपको। भस्त्रिका बहुत ही महत्वपूर्ण प्राणायाम है। इस प्राणायाम द्वारा शरीर का प्राणवायु अधिक मात्रा में उपलब्ध कराई जाती है तथा उसी प्रकार अधिक दूषित वायु बाहर निकल जाती है। इससे तेजी से रक्त की शुद्धि होती है तथा शरीर के विभिन्न अंगों में रक्त का संचार तेज होता है। दुर्बल हृदय व रक्तचाप वाले रोगियों को यह प्राणायाम नहीं करना चाहिए। साधारणतः स्वस्थ व्यक्ति को यह प्राणायाम करना चाहिए। अब मैं आपको करके दिखा रहा हूं। पहले आप सीधा हाथ उठाइए और सीधे हाथ की 2 उंगलियां उल्टे हाथ की तब की नासिका पर रखिए और सीधे हाथ की नाक से जोर जोर मंदा मंदा सांस लीजिए, ऊपर नीचे। पहले आप मंदा मंदा लीजिए और जब आपको एक्सपीरियंस हो जाए तो इसको तेज तेज लीजिए, ऊपर नीचे। अब आप अंदर सांस भरिए। अब अंगूठे से इस नाक को दबा लीजिए और सांस को जो है रोकिए। फिर आप ये जो 2 उंगलियां हैं ये उठा दीजिए और धीरे धीरे सांस छोड़िए। फिर इसी नाक से आप आराम से सांस लीजिए और फिर थोड़ी देर बाद आप इससे तेज तेज लीजिए। फिर आप इसी नाक से सांस भरिए और कुंभक कीजिए। और नाक को बंद कर दीजिए। और फिर इस अंगूठे वाली नाक को खोल दीजिए। इस प्रकार यह एक राउंड हो जाता है और अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप पेट में सांस रोक सकते हैं। और ये एक्सपीरियंस होने पर आप इसे बार बार दोहराइए, इससे आपको बड़ा फायदा मिलेगा। संपूर्ण भस्त्रिका के केंद्रीय स्नायु मंडल तथा मस्तिष्क प्रभावित होता है तथा बलवान होता है। बुद्धि एवं स्मरण शक्ति बढ़ती है। जुखाम, खांसी, दमा तथा अन्य फेफड़ों के रोग में बहुत लाभकारी है। भस्त्रिका प्राणायाम को विधि पूर्वक करने से प्राणी को स्थिति आती है, मन बस में होता है, निद्रा तथा आलस्य दूर होते हैं तथा ध्यान लगाने में आसानी होती है। अगर आप लोगों को ये मेरा प्राणायाम समझ में आया हो तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मैं अब आपको इस क्रिया को दोबारा दोहरा रहा हूँ।
आप पहले सीधा हाथ उठाइए, इसकी 2 उंगली उल्टे की हाथ की तरफ की जो नासिका है उसे बंद कीजिए। अब इसी नाक से आप धीरे धीरे सांस चलाइए ऊपर नीचे। जब आप ये करने लगे तो आप इसको थोड़े तेजी से कीजिए। अब आप तेजी से हवा पेट में भरिए। जब ये हवा फेफड़ों में भर जाए और पेट में बढ़ जाए तो आप इस नाक को बंद कर दीजिए और कुछ टाइम के लिए इस हवा को पेट में ही रोकिए। और अब ये जो 2 उंगलियां हैं ये हटा दीजिए और धीरे धीरे सांस को छोड़िए। अब आप इसी नाक से आराम आराम से सांस लीजिए। अब आप तेजी तेजी से लीजिए। अब तेजी से आप सांस को अंदर भरिए। अब नाक बंद कर लीजिए और कुछ टाइम के लिए सांस को वहीं रोकिए। अब इस नाक को खोल दीजिए और धीरे धीरे ये हवा बाहर निकाल दीजिए। यह एक राउंड पूरा हो जाता है। आप इसे कम से कम 20-25 बार कीजिए, पर ये आपको जब आपके रूटीन में आ जाए तो करिए, नहीं तो शुरू में 5 दफ़े तो कम से कम कीजिए। यह आपको बड़ा फायदा देगा। धन्यवाद।